क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? क्या मतलब एक्स याद करती है जब हिचकी आती है, लेकिन भाई की तो एक्स ही नहीं है। तो सुनो, देखो हमारे शरीर के अंदर लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है जो लेने के कारण ऊपर नीचे होती है। लेकिन कभी होता ये है कि हम खाने को इतना ठूस ठूस के खाते हैं या फिर इतना खा लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है और इस डायफ्राम मसल को जगह ही नहीं मिलती ऊपर नीचे होने के लिए, जिसके कारण लंग्स भी ढंग से काम नहीं करते और ये ढीच ढीच करने लगता है। फिर गले में मौजूद ये मसल जो कि हवा को अंदर और बाहर निकालती है, इसको भी पता नहीं कौन से नशे चढ़ने लग जाते जिसके कारण हमें इसकी चल्लू जाती है। तो इसका कारण सुनो।